जबत है विपुल परिमाण कप सिरप बुला पुलिस द्वारा कप सिरप जबत होईछि और 3 जण होइछन्ति गिरफ। किरबा छकरू गोड़े गोड़े अभियुक्तों को धरिछि पुलिस। घटना पुलिस 3 जण को गिरफ करने सह 1200 बोतल कप सिरप जबत करिछि। बुर्ला थानार इन्स्पेक्टर संतोष कुमार खेस आ बुर्ला थानार पुलिस स्टाफ से माने पेट्रोलिंग करुले और आज सकाल भोर 4:45 समय से पेट्रोलिंग कला बेले खबर पाइले जे संबलपुर आड़ू बुर्ला आड़ को गोटे मारुति स्विफ्ट डिजायर कार जार नंबर है OD 284278 से कार रे बहुल परिमाण कप सिरप इलीगल ट्रांसपोर्टेशन होची। ए खबर पाई से किरबा छकरे जगी रही एवं से कार आसुथबार देखिक इनफर्मेशन अनुसार से कार को अटकाई चेष्टा कले किंतु से कार न अटकी से आकू माड़ी चलला और से चेज कले चेज करी अनुराधा हॉल रेसिडेंसी अच्छी किरबा छकरे से पाखापाखि से कार को धरिया सक्षम हेले। से कार रे 3 जण लोक बसते जन ड्राइवर और 2 जण और से 3 जण जो धराला और से कार दर जांच कराला से 4टा बैग थिला। से बैग रे पाखापाखि 1200 टा कप सिरप बोतल एस्कफ कप सिरप कहते और 100 ml गोटे गोटे बोतल क्वांटिटी है 100 ml 1200 बोतल रिकवरी है और से पचरा से सोर्सटा जो अच्छी कटक से आनी स्वीकार कले और एटा इलीगल ट्रांसपोर्टेशन करते सहर में विभिन्न जगह से सप्लाई करते से गिरफ कर 3 जन को। से 3 जन ना है बिकी एलआईसी विक्रम पंचवीर बिकी एलआईसी विक्रम पंच भाइयार। नेक्स्ट आसला पांडु एलआईसी राजेश पटनायक और टिकेना साहू घर है संबलपुर बुला एरिया। पांडु और राजेश पटनायक घर है पटनायक पड़ा और बिकी घर है वनार कॉलोनी आयर कॉलोनी। तेरे कटकरू एक कार जोगे संबलपुर आसुथिबा बेले माड़ी बसिथिला पुलिस। अभियुक्त माने हेउछन्ति विक्रम पंचविहार राजेश पटनायक टिकिना साहू। पूर्वरु विक्रम कप सिरप चोराचालान घटना रे गिरफ होइथिबा बेले वर्तमान पुणी थरे पुलिस कानरे। संबलपुर मनोज साहू रिपोर्ट प्रतिदिन टीवी।